नमस्कार दोस्तों, छींकना एक सामान्य सी प्रक्रिया है। कुछ लोगों को सर्दी जुकाम के दौरान छींक आती है तो किसी को किसी तरह की एलर्जी से छींक आती है, लेकिन बहुत से लोग कुछ अजीब तरीके से छींकते हैं। हम सभी को बचपन से सिखाया जाता है कि छींकने के तुरंत बाद आप सॉरी या एक्सक्यूज मी बोले, लेकिन हम कभी कभी छींकने के बाद कहना भूल जाते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कि आपको किस तरीके से छींकना चाहिए ताकि ना तो हम बैक्टीरिया के कारण बीमार पड़े और ना ही आपके सामने वाला व्यक्ति जिसके सामने आपने छींका है वो बीमार पड़े। दोस्तों, छींक कहीं भी कभी भी आ जाती है, इसलिए ये जरूरी नहीं कि छींकने के वक्त हर किसी के पास रुमाल या टिश्यू पेपर अवेलेबल हो। लेकिन अगर आप अपने हाथों में छींकते हैं तो दूसरों को बड़ी आसानी से बीमार कर देते हैं। दरअसल आप उसी हाथ से दरवाजा खोलते हैं, हाथ मिलाते हैं। इसके जरिए आपके हाथों के कीटाणु दूसरे व्यक्ति के संपर्क में आ जाते हैं। दोस्तों, अगर आपको भी छींकते समय नाक या मुंह पर हाथ रखने की आदत है तो संभल जाइए। इसके जरिए ये कीटाणु एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंच सकते हैं। इसलिए जब भी आप छींके तो अपने हाथों को तुरंत साफ करें ताकि आपके साथ साथ आपके आसपास के लोग भी स्वस्थ रह सके। अगर छींकने के वक्त आपके पास रुमाल या टिश्यू पेपर नहीं है तो आप अपने टी शर्ट व शर्ट के स्लीव में छींक सकते हैं, ना कि अपने हथेलियों पर छींके। सबसे महत्वपूर्ण बात याद रखें कि छींकने के बाद अपने हाथ जरूर धोएं। दोस्तों, जिस तरह से बात करने का, खड़े रहने का और खाना खाते समय खास तौर पर शिष्टाचार को फॉलो किया जाता है, ठीक उसी तरह छींकने का ये शिष्टाचार सीडीसी यानी कि रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र द्वारा 1 दशक से अधिक समय से जारी किया गया है। इसलिए अगर आप अगली बार छींके तो इस बात का ध्यान रखें कि आपके श्वसन मार्ग से निकलने वाले 1 लाख से अधिक बैक्टीरिया किसी और तक ना पहुंचे। तो दोस्तों, ये थी आज की खास जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही हमारी नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।